तो हम लोगों को कहीं भी जाना होता है तो हम गूगल मैप का यूज़ करते हैं और गूगल मैप हमें हमारी जगह तक आसानी से पहुंचा भी देता है। बट आपने हमेशा एक चीज़ ज़रूर नोटिस की होगी कि गूगल मैप पर एक लड़की की आवाज़ आया करती है और हम सब हमेशा यही सोचते हैं कि वो एक रिकॉर्डेड आवाज़ है, वो एक कंप्यूटराइज्ड आवाज़ है। बट नहीं, तो वो किसकी आवाज़ होती है आप भी जानना चाहते हो ना? तो चलिए मैं बताता हूँ आपको। तो गूगल मैप्स पर जिस लड़की की आवाज़ आती है उस लड़की का नाम है कैरन जैकबसन, जो कि ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली है। तो ये फैक्ट आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी ऐसे अमेजिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं किसी और फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।